सो हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में सीखेंगे कॉमन इंग्लिश वर्ड्स जो डेली बेसिस में यूज़ होते हैं। फर्स्ट है मोच। मोच आना तो इंग्लिश में बोलेंगे स्प्रेन। सूजन, सूजन मीन्स स्वेलिंग। घाव, घाव मीन्स गैस, गैस। खरोच मीन्स ग्रेज। गूमड़ा मीन्स बम्प। खांसी मीन्स कफ। बुखार मीन्स फीवर। खराश मीन्स शोर थ्रोट। उल्टी मीन्स वॉमिट। उबकाई नौसिया। चक्कर आना डिजीनेस। जलन मीन्स इरिटेशन। घुटन मीन्स सफोकेशन। खुजली मीन्स स्क्रैच। और वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच।